ओके फ्रेंड्स, सो ये है हमारा फलानी फॉल। ये पतरातू डैम से करीब 6 से 7 किलोमीटर दूरी पर स्थित है। गांव से होकर गुजरता हुआ है। इसकी रख रखाव देखभाल के लिए इस पर अभी तक सरकार के द्वारा कुछ खास काम किया नहीं गया है, जहाँ तक हमें समझ में आ रहा है। पर ये काफ़ी अच्छा लग रहा है देखने में। हाँ, छोटा है पर बहुत ही सुंदर है। पानी की जो धार ऊपर से आ रही है, ये काफ़ी साफ़ पानी आ रहा है। आप देख सकते हैं किस तरीके से पानी जो है पूरी तरह से सफ़ेद रंग बना रही है। और ये गांव वालों की अपनी मेहनत से बना हुआ है। ये जब बरसात के दिनों में ज़्यादा मात्रा में पानी यहाँ गिरती होगी तो ये काफ़ी अच्छा लगता होगा देखने में। और ये काफ़ी अच्छा व्यू यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है। बहुत ही अच्छा फील हो रहा है। ज़रूर आइए, एक नया फॉल है, इसे आप इंजॉय करें। फैमिली के साथ आए, दोस्तों के साथ आए, घूमें। बहुत ही सही, बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत ही अच्छा। छोटा पर प्यारा, आप देख सकते हैं। बिल्कुल किसी मूवी की छोटे से ब्यूटीफुल सीन्स की तरह लग रहा है ये देखने में। बहुत ही अच्छा, बहुत ही अच्छा।